ये भाई निकला बच्चा, ये देखें नकाब कोस और लका का बच्चा माशाल्लाह। और कलर इसका देखें, और निकल रहा है ये कलर बिल्कुल बादामी कलर है। ये देखें कलर बड़ा जानदार है भाई। और नकाब भी आ रहा है, ये देखें नकाब भी बहुत सुंदर सुशील वाला नकाब आ रहा है इसके। और ये देखें टोटा फुल है, हाउसफुल है। ये बहुत अच्छा कबूतर बच्चा निकला। ये देखो भाई दूर से इतना शानदार लग रही है। आप बाकी जो है इसके माँ बाप जो है वो अलग अलग क्वालिटी के माँ बाप हैं। ये है दोनों माँ बाप, ये देखें ये नकाब कोस है, ये लका है इसके माँ बाप के दोनों है भाई। तो वीडियो अच्छी लगी लाइक कमेंट शेयर।